हेलो गाइस, गिफ्टेड के लिए लेके हैं आपके लिए ब्यूटीफुल कटआउट, जिसमें आपको आप मैग्नेट गिफ्ट से यूज़ कर सकते हैं, गिफ्टिंग पैरिस के लिए यूज़ कर सकते हैं, रिटर्न गिफ्ट्स के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। ये आपको किसी भी आइडल्स में मिल जाएगा, या फिर आपको किसी कैरेक्टर में चाहिए तो वो मिल जाएगा, किसी कोड्स के साथ आपको चाहिए तो वो मिल जाएगा, या कोई सिमिलर कोड्स आप देना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप दे सकते हैं। अपने लोगों के साथ भी आप इसको बनवा सकते हैं रिटर्न गिफ्ट पर्पज से या फिर सेलिंग पर्पज से। ये बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी का प्रोडक्ट है। एक्रेलिक और MDF दोनों क्वालिटीज़ में आपको हमारे पास अवेलेबल मिलेंगे। जस्ट स्टार्टेड ₹15 से ये हमारे पास स्टार्ट है। आप दिए गए नंबर पर कांटेक्ट करके अपनी क्वांटिटी मेंशन करके फटाफट से इसको ऑर्डर को बुक करा सकते हैं और रीसेलिंग कर सकते हैं। प्रीमियम क्वालिटी में ये रहने वाला है। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे ओम नमो शिवाय हमने यहाँ पे बनाया हुआ है। आप कोई भी मंत्र यहाँ पे से गायत्री मंत्र है या कोई भी मंत्र अगर आप कराना चाहते हो तो वो भी आप करवा सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे पंचमुखी हनुमान जी या फिर पंचमुखी हमने गणेश जी की फोटो बनाई, तो आप किसी बैटल की बनवा सकते हैं। या फिर अगर आप स्पाइडरमैन, डिज्नी करेक्टर, हैरी पॉटर, पिकाचू, जो भी आप बनवाना चाहते हैं वो करेक्टर आप बना सकते हैं। फटाफट से ऑर्डर दिए गए नंबर पर दीजिए और अपना ऑर्डर बुक कीजिए। बाय बाय।